अस्सलाम वालेकुम। GMCU-15 4906 अटैच होने के लिए एक साइड से दूसरी साइड पे जा रहा है। पेड़ में खाली स्टेशन पर टू डाउन आई GMCU-15 4906 के साथ। अब GMCU-15 4906 लाइन तब्दील करके टू डाउन को 1 अप बनाएगा और फिर मलकवाल रवानगी करेगा। GMCU-15 4906 1 अप PDK शटल से अटैच होने के लिए हमारे करीब आता हुआ